गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब सेफ़ हैं और अपना ध्यान अच्छे से रख रहे हैं। आज बहुत दिनों के बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ एंड आज का जो डिश है वो काफ़ी स्पेशल है। वो मैं आपको बताऊँगी आगे, बट देन अभी मैं स्क्रैच से ये अपना रेसिपी जो है वो बना रही हूँ। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बॉम्बे डक लिए हैं, जिसको बोम्बिल भी बोलते हैं हिंदी मराठी में। और वो बोम्बिल को मैं घर पे ही मैंने उसको पूरा कट किया है, अच्छे से क्लीन किया है। और उसके बाद हम इसको अच्छे से वॉश करेंगे एंड उसके बाद उसको थोड़ा सा सीजन करके उसमें स्टफिंग ऐड करने वाले हैं। तो आज की जो रेसिपी है वो है स्टफ्ड बॉम्बे डक। एंड स्टफ्ड बॉम्बे डक एज इन हम इसमें कोई प्रॉन्स का स्टफिंग यूज़ नहीं करने वाले हैं। हम इसमें सिंपल हमारा जो यूजुअली पटेटो का स्टफिंग होता है वो हम यूज़ करेंगे। तो अभी यहाँ पे देखिए मैंने बॉम्बे डक को अच्छे से कट कर लिया है। नेक्स्ट स्टेप वुड बी वी विल वॉश इट अप एंड देन इसको हम लोग इसका जो भी एक्सेस वाटर है वो निकाल लेंगे। सो उसके लिए प्लेट पे मैंने वॉश्ड बॉम्बे डक पीसेस लिए हैं। एक पहले टिश्यू पेपर रखा है, उस पर हमारे बॉम्बे डक के पीसेस हम लोग रखेंगे एंड उसके बाद हम इसको अच्छे से अरेंज कर लेने के बाद एक और टिश्यू पेपर इसके ऊपर रख के हम जो है उसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे सो दैट जो एक्सेस वाटर है, ये देखिए इस तरह से हमें इस पे टिश्यू पेपर रखना है और इसे अच्छे से प्रेस कर लेना है। तो जो एक्सेस वाटर है वो इसमें से निकल जाएगा। 10-15 मिनट्स तक आपको इसे रखना है। उसके बाद आप इसको रिमूव कर सकते हो टिश्यू पेपर को एंड आप दूसरे प्लेट में इसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। फिर जैसे हम इसे दूसरे प्लेट में ले लेंगे, हमें इसमें थोड़ा सा सीजनिंग करना है बॉम्बे डक का, जिसमें हम थोड़ा सा सॉल्ट इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे। तो आपको थोड़ा जो सॉल्ट है वो इस पर स्प्रिंकल करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको ध्यान रखना ज़रूरी है, स्टफिंग में भी आपका सॉल्ट आएगा और जब आप कोटिंग इस पर करोगे तब भी सॉल्ट आएगा, इसलिए ध्यान से डालना है। उसके बाद हमारे जो भी इंग्रेडिएंट्स है अभी जिसमें हम स्टफिंग बनाने वाले हैं वो रशेडो मसाला है और उसके बाद बाकी सारी चीज़ें हैं और मैश्ड पटेटोज़ भी हैं। तो मैश्ड पटेटोज़ में ही हम हमारा जो रशेडो मसाला है वो ऐड करेंगे और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसा हम इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि रशेडो मसाला जो है वो पटेटो के साथ अच्छे से इनकॉर्पोरेट हो जाए और उसके बाद हमें इसे ज़्यादा पकाने की ज़रूरत ना पड़े। हम इसको सीधा हमारे जो सॉटेड अनियंस और ग्रीन चिलीज़ है, ग्रीन कोरिएंडर है फाइनली चॉप्ड, उसमें हम इसे मिक्स करके उसका स्टफिंग जो है वो बना लेंगे। सो अभी यहाँ पे एक पैन में मैं ऑयल ले रही हूँ और वो ऑयल को हम अच्छे से हीट होने देंगे। जैसे ही पैन में का जो ऑयल है वो हीट हो जाएगा, उसके बाद हम इसमें हमारा जो अनियन है, ग्रीन चिली है और फाइनली चॉप्ड कोरिएंडर है वो ऐड करेंगे। आप ये ऑप्शनल है, क्यूमिन सीड्स और मस्टर्ड सीड्स आप डालना चाहो तो डालो, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद ये अनियन और ग्रीन चिलीज़ डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पहले ही फाइनली चॉप्ड कोरिएंडर डालेंगे, कैश्यूज़ डालेंगे। मैं कैश्यूज़ डाल रही हूँ ताकि वो थोड़ा अच्छा टेस्ट आएगा और समोसा का स्टफिंग जैसा होता है वैसा थोड़ा बहुत टेस्ट करेगा, इसीलिए। तो इसको अच्छे से मिक्स करके अब हम इसमें हमारा जो मैश्ड पोटैटो है वो ऐड करेंगे। सॉल्ट भी मैं अभी ऐड कर रही हूँ और थोड़ा ही ऐड किया है बिकॉज रशेडो मसाला में भी थोड़ा सॉल्ट होगा, इसीलिए। ये देखिए अभी हमारा जो स्टफिंग है वो रेडी हो जाएगा। इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, थोड़ी देर 2 to 5 मिनट्स तक इसे पकने देंगे और उसके बाद हम हमारा जो बोम्बिल के पीसेस हमने जो सीजन करके रखे उसमें हम इस स्टफिंग को डाल के रोल कर लेंगे। तो बहुत ही इजी रेसिपी है, आप इसे ट्राई कर सकते हो। मुंबई जैसी जगह पे बॉम्बे डक आपको इजीली मिल जाता है, बाकी जगह पे आपको थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है क्योंकि फ्रेश नहीं मिल पाता फ़िश एंड ऑल, सो वो आप देख सकते हो। उसके बाद अभी यहाँ पे हमने ये जो बॉम्बे डक के पीसेस है इसको हम अच्छे से कट करके जो रखा है इस पर हम अच्छे से ये स्टफिंग को प्रेस करके रखेंगे और फिर उसको रोल करेंगे। तो इस तरह से आपको उस पर रखना है एंड आप उसको अच्छे से फैला सकते हो और उसके बाद आप उसे रोल कर लो। सो ऐसे आपको इसे रोल करना है एंड ये बहुत इजीली हो जाता है, इसके लिए आपको कोई एक्स्ट्रा एफर्ट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और एल्स अगर आपको लग रहा है कि आपका रोल छूट
सकता है तो आप इस पर टूथपिक भी ऐड कर सकते हो, सो दैट वो छूटेगा नहीं व्हेन यू शैलो फ्राई इट। तो ऐसे कर करके हमें एक के बाद एक सारे जो बॉम्बे डक के पीसेस हैं उसको अच्छे से स्टफिंग ऐड करके उसे रोल आउट कर लेना है, सो दैट वो अच्छे से हमारा रोल रेडी हो जाए। और उसके बाद फिर हम इसे कॉर्नस्टार्च और सेमोलिना का एक कोट लगाएंगे, उसमें रब करेंगे और फिर उसके बाद शैलो फ्राई करेंगे। तो यूजुअली ये जो रेसिपी है इसमें बहुत से लोग या जो कोंकण साइड के लोग हैं वो हमेशा इसमें जो प्रॉन्स है उसको कट करके छोटे छोटे पीसेस में उसका स्टफिंग बनाते हैं। बट देन और मैंने जहाँ पे फर्स्ट टाइम खाया था, यहाँ पे एक कोंकणी होटल है, वहाँ रेस्टोरेंट है, तो वहाँ पे भी मैंने प्रॉन्स के स्टफिंग के साथ ही खाया था। बट देन टुडे व्हेन आई थॉट मेकिंग दिस रेसिपी, तो मैंने सोचा व्हाई नॉट गिव इट अ ट्विस्ट एंड मेक इट विद समथिंग एल्स, यानी किसी और चीज़ का स्टफिंग बना के हम इसको बना सकते हैं। तो इसीलिए मैंने ये आलू का स्टफिंग लेने का सोचा। एंड जब हमने इसको टेस्ट करके देखा तो इट रियली टेस्टेड नाइस एंड बहुत अच्छे से ब्लेंड हो गया था बॉम्बे डक एंड आलू का जो भी कॉम्बिनेशन है वो बहुत अच्छा लग रहा था। सो यू गाइस कैन ऑल्सो ट्राई इट आउट एंड देखिए आपको कैसा लगता है। बॉम्बे डक की और भी रेसिपीज़ है जो मैंने ट्राई की है। बॉम्बे डक करी भी बनती है, लॉट ऑफ पीपल माइट नॉट नो कि बॉम्बे डक से करी भी बनती है, सो वो भी मैं बनाऊंगी और मैं अपलोड करूंगी अपने चैनल पे। तो ये देखिए अभी हमारे जितने भी रोल्ड ये है बॉम्बे डक वो हमने एक प्लेट में रख लिए हैं। उसके बाद हम सेमोलिना और कॉर्नस्टार्च का मिक्सचर अच्छे से मिक्स कर लेंगे उसको, एंड उसमें हमारा जो रोल है उसको अच्छे से रोल आउट करके फिर हम साइड में रख लेंगे और उसके बाद उसे शैलो फ्राई करेंगे। तो ऐसे ही आपको करना है, एक एक करके सारे रोल्स आपको अच्छे से कोट कर लेना है सेमोलिना और कॉर्नस्टार्च में, और उसके बाद उसे थोड़ी देर 5-10 मिनट्स के लिए रख के फिर शैलो फ्राई करना है। दैट्स इट, वी आर डन। नेक्स्ट स्टेप वुड बी हम इसको अच्छे से शैलो फ्राई कर लें। तो शैलो फ्राई करते समय एक ध्यान हमें ये रखना है कि पैन में जब आप ऑयल लो तो ऑयल को थोड़ा अच्छे से हीट होने दो और उसके बाद उसे लो पे नहीं रखना है, उसे मीडियम हाई पे रखना है। सो दैट क्या है कि जो भी हमने कोट किया है सेमोलिना और कॉर्नस्टार्च का वो अच्छे से क्रिस्पी लेयर एक उसका बन जाए और वो अच्छा टेस्ट करे। अदरवाइज़ अगर आप लो पे रखोगे तो क्या होगा कि जो कवर है हमारा वो क्रिस्पी नहीं होगा और वो जो बॉम्बे डक है वो बहुत ही उसको कह सकते हैं कि नाजुक होता है, वो बहुत जल्दी ब्रेक हो जाता है। तो इसीलिए आपको वो ध्यान में रखना है कि मीडियम हाई पे रखना है और उसे अच्छे से फ्राई कर लेना है और जल्दबाजी नहीं करना है। अदरवाइज़ आपने जो इतने मेहनत से रोल किया है वो टूट जाएगा और या निकल जाएगा, खुल जाएगा। और अगर आपको डर लग रहा है कि वो खुल जाएगा तो आप उसे टूथपिक से भी ये कर सकते हो, टूथपिक लगा के भी उसको आप सेव कर सकते हो। सो ये हमारे जो पीसेस है वो फ्राई हो गए हैं एंड इसको मैंने टमेटोज के साथ सर्व किया था एंड फ्राइड राइस के साथ भी हमने इसे खाया था। तो इट टेस्टेड यम।